भाई घर जा खिला दिया। लेकिन ये साला कर क्या रहा है यहाँ पे? इधर मेडिकल दुकान किधर है अंकल? मेडिकल दुकान मेडिकल दूर में है। कुछ और है क्या? ना ना, माथा घूम रहा है। ठंडा लग गया है, माथा ढकते रहिए। टोपी नहीं है क्या? है बैग में है। हाँ तो देखो में काहे के सोचिएगा, माथा पहने सर्दी से ठंडा हवा चल रहा है ना, ठंडा हवा है, ये कनकनी वाला दर्द हो गया, माथा में ठंडा लग गया है। तो रुको जरा, सब्र करो। दवाई है मेरे पास, बाबू प्लीज प्लस लेके खा लीजिए। नहीं नंबर प्लेटफॉर्म में আসছে गाड़ी नंबर 3 अरे भाई खिला दिया। खत्म, बाय बाय, टाटा, गुड बाय, गया। वीडियो बना रहे हैं। अरे यार कैसे कैसे लोग रहते हैं यार यहाँ पर।